हेलो दोस्तों, देखो देखो यहाँ पर तो एक छोटा सा मिनी ट्रैक्टर खड़ा है दोस्तों। और देखो एक छोटी सी ट्रॉली भी। और यहाँ देखो ये चिंटू सीढ़ी में चढ़कर कहाँ जा रहा है दोस्तों। ओए देखो देखो ये छत के ऊपर कौन दिख रहा है। ओए यहाँ तो एक बहुत बड़ा सा चूहा है दोस्तों। लगता है ये चिंटू उसे ही भगाने जा रहा है। चलो चलो और यहाँ देखते हैं। देखो देखो यहाँ पर पिंटू उसका भाई तो गमलों में पानी डाल रहा है दोस्तों इससे। वाह, ये तो बहुत ही अच्छा काम कर रहा है। और देखो यहाँ पर इनके पास तो एक बड़ा सा न्यू मॉडल ट्रैक्टर भी है दोस्तों। चलो चलो इधर देखते हैं। देखो देखो यहाँ पर दो चेयर भी रखी हैं। और देखो इनके पास एक बढ़िया सा ट्रक भी है दोस्तों। वाह, इन्होंने तो बहुत बढ़िया घर बना कर रखा है। अरे देखो देखो ये चिंटू के पास तो किसी का कॉल आ रहा है दोस्तों। चलो देखते हैं। ओए देखो देखो ये यहाँ पर कौन इसको कॉल लगा रहा है दोस्तों। ओए देखो ये तो एलिफेंट के ऊपर चढ़ा है। चलो चलो इससे पूछते हैं दोस्तों, ये चिंटू को कॉल क्यों कर रहा है। ओए देखो देखो, ओ नो गाइस, यहाँ पर तो चिंटू की गाड़ियाँ फंस चुकी हैं दोस्तों। देखो देखो तभी तो ये इसे फोन कर रहा है। चलो चलो और देखो यहाँ पर तो कुछ एनिमल्स भी हैं दोस्तों। और ये देखो एलिफेंट के आगे रोड रोलर महिंद्रा ट्रैक्टर। ओए दोस्तों चलो जल्दी से हम इस आदमी को धन्यवाद बोलते हैं। देखो इसने बता दिया चिंटू को। ओ चिंटू चलो चलो, अब तुम क्या करोगे। चलो अपना ट्रैक्टर भेजो और अपनी गाड़ियों को निकलवाओ वहां से। देखो देखो दोस्तों, अब चिंटू का मिनी एचएमटी ट्रैक्टर जाएगा और दोनों गाड़ियों को निकाल कर ले आएगा। बूम। ओए रुको रुको, ट्रैक्टर को पीछे करो। ओए चलो चलो, टोचन भी तो लेकर चलना है। देखो देखो ये रखा है टोचन दोस्तों ट्रक के ऊपर। चलो इसको जल्दी से उठाते हैं। ओए देखो देखो ये तो बहुत बड़ा टोचन है। चलो चलो फिर भी इसे लेकर चलते हैं। देखो इसको मिनी ट्रैक्टर के ऊपर लोड कर लेते हैं दोस्तों। चलो अब ट्रैक्टर को आगे बढ़ाओ। बूम। देखो ये टोचन तो जमीन में घसीटते हुए जा रहा है। चलो चलो देखो देखो दोस्तों, ट्रैक्टर तो पहुंचने ही वाला है। ओए देखो ये मिनी ट्रैक्टर तो पहुंच चुका है गाइस। चलो चलो दोस्तों, अब टोचन को जल्दी से निकालते हैं ट्रैक्टर से और ट्रक में फंसाते हैं इसे, फिर निकालते हैं गाइस। देखो देखो पहले हम मिनी ट्रैक्टर में यहाँ पर फंसा देते हैं इसे। और अब चेन को उठाते हैं और यहाँ गाड़ी में फंसाएंगे। ओए देखो ये तो बहुत ही बड़ा चेन है। देखो ये तो पूरे गाड़ी के पीछे तक फंस गया दोस्तों। चलो चलो अब मिनी ट्रैक्टर को बोलते हैं इसे खींचने के लिए। ओए ड्राइवर चलो अब स्टार्ट करो ट्रैक्टर को। ओए देखो देखो मिनी ट्रैक्टर तो पूरा ताकत लगा रहा है दोस्तों। वाह दोस्तों देखो देखो मिनी ट्रैक्टर ने तो कर दिखाया। और देखो यहाँ पर ट्रक तो निकल गया दोस्तों। चलो चलो अब जल्दी से ट्रक से टोचन हटाते हैं और इस ट्रक को यहाँ से जाने देते हैं। ओए निकालो निकालो इसे। अरे अरे कहाँ फंस गया। ओए देखो निकल गया। अब मिनी ट्रक को आगे बढ़ाते हैं यहाँ से। चलो चलो बूम। और मिनी ट्रैक्टर फिर से चलेगा दोस्तों दूसरा वाले ट्रक को निकालने। वाह देखो देखो दोस्तों मिनी ट्रक कितने जल्दी जल्दी जा रहा है और ये टोचन को ऐसे घसीटते हुए ले जा रहा है। चलो चलो मिनी ट्रैक्टर तो पहुंच ही गया दोस्तों। अब जल्दी से टोचन को उठाते हैं और ये रेड वाले ट्रक में फंसाते हैं। चलो चलो देखो देखो ये टोचन को हमने यहाँ पर फंसा दिया दोस्तों। देखो अब मिनी ट्रैक्टर इसे भी जल्दी से निकाल देगा। चलो चलो ट्रैक्टर ड्राइवर आगे बढ़ाओ। बूम बूम। ओए देखो देखो ये वाला ट्रक तो बहुत आसानी से निकल गया दोस्तों। ओए बस बस रुक जा रुक जा। चलो चलो दोस्तों अब यहाँ से इस चेन को हटाते हैं और मैजिक ट्रक को भी यहाँ से जाने देते हैं। बूम बूम। और टोचन को यहाँ से हटाओ। अरे अरे ये ट्रैक्टर तो इसे लेकर ही